नागपुर के एम्स अस्पताल पहुंचे सीएम मोहन यादव। कफ सिरप से पीड़ित मासूमों का हालचाल जाना, बच्चों के परिजनों से भी की मुलाकात। एमपी के सीएम मोहन यादव का मुंबई दौरा। इंटरैक्टिव सेशन में उद्योगपतियों निवेशकों से करेंगे संवाद। रिन्यूएबल एनर्जी उपकरण निर्माता और कई मुद्दों पर बात। उज्जैन में श्री कृष्ण गुरुकुल शिक्षा यात्रा का समापन। सीएम मोहन यादव ने कार्यक्रम को वर्चुअली संबोधित किया। एमपी में बिना रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट को दवा बेचना महंगा पड़ेगा। दोषी पाए जाने पर 2 लाख का जुर्माना, 3 महीने की जेल। स्टेट फार्मेसी काउंसिल ने जारी की अधिसूचना। स्टेट फार्मेसी काउंसिल के सीएमएचओ को दिए निर्देश, जिलेवार चलाएं चेकिंग अभियान। फूड एंड ड्रग विभाग को भी किया अलर्ट। नशीली दवाओं की बिक्री पर सीएम मोहन यादव सख्त अधिकारियों को कड़ी कार्रवाई के निर्देश। कहा कि पड़ोसी राज्यों से तालमेल बेहतर कर कफ सिरप व कोरेक्स की बिक्री पर भी बैन लगाएं। छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में एमपी एसआईटी की बड़ी कार्रवाई। चेन्नई से कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप कंपनी का मालिक गिरफ्तार। पुलिस ने एस रंगनाथन को पकड़ा है। 3 दिनों से तमिलनाडु में मध्य प्रदेश की पुलिस थी। रंगनाथन का ट्रांजिट रिमांड लेने की कोशिश करेगी पुलिस। 20,000 का इनाम घोषित था। तमिलनाडु के कांचीपुरम में श्रीसन मैन्युफैक्चरर की फैक्ट्री को सील किया गया है। कंपनी का मालिक रंगनाथन रविवार से फरार था। एस रंगनाथन की गिरफ्तारी पर बोले डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ला, सरकार मामले को लेकर संवेदनशील। पीड़ित परिवारों को हर संभव मदद दी जा रही है। विश्व डाक दिवस को लेकर सीएम मोहन यादव ने दी बधाई। कहा कि डाक कर्मियों ने मेहनत और लगन से दूरियों को मिटाया।